देखिए महायुति नाम की जो खिचड़ी पक गई है महाराष्ट्र में वो पूरी खिचड़ी है अगर आप देखेंगे तो किसी से कोई मेल नहीं है खिचड़ी पकाने की कोशिश जरूर हो गई एनसीपी को तोड़कर शिवसेना को तोड़कर लेकिन आपस में इतने झगड़े चल रहे हैं उसको खास करके देवेंद्र फडणवीस जी उनके साथ दिखते हैं लेकिन उनके साथ नहीं है बीजेपी परिवार एकनाथ शिंदे और अजीत पवार जी के साथ नहीं है कल तो एक मंत्री को मारने की भाषा चली फिर मंत्री ने कहा मैं आपको मारूंगा शिंदेगढ़ के एक नेता को अजित पवार को उनके ही डिस्ट्रिक्ट में बीजेपी ने काले झंडे दिखाए ये पूरे महाराष्ट्र में हो रहा है ये लोग अब चुनाव को एक साथ जाने की भाषा करते हैं करने दो लेकिन एक ऐसी सरकार चल रही है जो आपस में जर्जर हो गई है मतभेद से ऊपर का दिखावा है सब ऊपर का दिखावा है बात सही है कि मुंबई गोवा महामार्ग जो है वो तो लगता है वो स्वर्ग में जाने का रास्ता बन गया है गोवा में नहीं स्वर्ग में जाने का रास्ता है और पूरे मुंबई में थाने में नासिक में अब कहीं भी जाइए यही हाल है रस्तों का इसलिए कि ठेकेदारों से पैसा और कमीशन लिया जाता है ठेकेदारों से सिर्फ कमीशन और पैसा लिया जाता है तो रस्ते कहां से आएगी ये सरकार जो चल रही है महाराष्ट्र में उस, चर, उस सरकार को कोई चलने का चलाने का अधिकार भी नहीं है अनकॉन्स्टिट्यूशनल सरकार है फिर वे चला रहे हैं मुझे तो लगता है डर लगता है जब टिकट बंटवारे की बात आएगी तोच मीटिंग में खून खराबा है हो इस तरह की बाते मैं सुन रहा ठीक राहाय मी असं ऐकतोय की अजित पवारांना बाहेर काढण्याचे प्रयत्न सुरू आहे आणि ही शिंदे गटाची भूमिका आहे नाहीतर ह्यांच्या वाट्याला जागा कमी येत आहे ही माझं आकलन आणि मला मिळालेली आम्हाला मिळालेली माहिती आहे की तीन जे पक्ष आहेत त्यांच्यामध्ये एकवाक्यता नाही महायुती हा शब्द गोंडस आहे महायुती ती युती नसून संघर्ष रोज त्यांच्या मारा दिसत नाहीत पण चालू आहे एक मंत्री आपल्या सहकारी पक्षाच्या नेत्याला मारण्याची भाषा करतो थोबाड फोडण्याची भाषा करतो म्हणजे प्रकरण किती टोकाला गेलेलं आहे आपण पाहू शकता हे कशावरून चाललंय तर मुंबई गोवा महामार्ग हा स्वर्गात जाण्याचा मार्ग बनलेला आहे मुंबईतले अनेक रस्ते कोकणातले रस्ते मुंबई नाशिक रस्ता आपण जाऊन पहा म्हणजे ठेकेदारांकडून कशी लूट सुरू आहे